हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। स्वागत है आप सबका फार्मा मेडिसिन पर। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे गुजारिश है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप तक मेडिसिन से रिलेटेड वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। धन्यवाद। अब बात करते हैं, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कफ सिरप के बारे में, जिसका नाम है एस्कोरिल डी। यह आती है ग्लेनमार्क कंपनी की और इस सिरप की खास बात यह है कि यह शुगर फ्री है। शुगर फ्री होने के साथ ये इतना अच्छा रिजल्ट देती है खांसी में, बाकी में बहुत अच्छा रिजल्ट देती है। बात कर लेते हैं इसके अंदर क्या क्या कॉम्बिनेशन रहते हैं। तो इसके अंदर रहता है डेक्स्ट्रोमेथार्फोन हाइड्रोब्रोमाइड, इसके अंदर रहता है फेनिलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड, इसके अंदर रहता है क्लोरोफेनिरामाइन मिलेट, इसके अंदर उपस्थित रहता है। बात कर लेते हैं हम कि ये जो तीनों कॉम्बिनेशन केमिकल इसके अंदर हैं ये किस प्रकार काम करते हैं। देखते हैं। ये केमिकल हैं फेनाइलेफ्रिन क्लोरोफेनिरामाइन मेलेट और डेक्स्ट्रोमेथार्फोन हाइड्रोब्रोमाइड, जो कि सूखी खांसी से राहत दिलाते हैं। ये जो फेनिलेफ्रिन एक केमिकल है वह बंद नाक को खोलने का काम करता है, जो कि नेजल डिकंजेंटेंट है, जो छोटी रक्त वाहिकाओं को संकरा करके बंद नाक की समस्या को आराम दिलाती है। क्लोरोफेनिरामाइन मिलेट एक एंटी एलर्जिक है, जो एलर्जी के लक्षणों जैसे नाक बहना, आँखों से पानी आना, इन सभी से यह राहत दिलाता है। जो डेक्स्ट्रोमेथार्फेन हाइड्रोब्रोमाइड है वह कफ सप्रेसेंट है, जो मस्तिष्क में हमारे जो निकलते हैं केमिकल उनको बंद करके खांसी से राहत दिलाता है। और यह इतना बेस्ट रिजल्ट देता है, आपको गले में जलन हो रही हो वहाँ पर आप इसे यूज़ कर सकते हैं अपने डॉक्टर की सलाह अनुसार। बात करते हैं इसकी एमआरपी की। क्या एमआरपी रहती है इसकी एमआरपी रहती है 130 रुपये। बात कर लेते हैं इसकी डोज के बारे में, क्या डोज है इसकी। तो आप इसे 10 ml सुबह 10 ml शाम को ले सकते हैं अपने डॉक्टर की सलाह अनुसार, खाना खाने के बाद या पहले भी आप इसे ले सकते हैं। एल्कोहल नहीं लेना है, इसे लेने के बाद आपको एल्कोहल का यूज़ नहीं करना है, ना ही आपको ड्राइविंग करनी है, क्योंकि ऐसे केमिकल इसके अंदर है जिससे आपको नींद आ सकती है। बात कर लेते हैं जो महिलाएं स्तनपान कराती हैं, बच्चों को दूध पिलाती हैं, उनमें इस सिरप को सुरक्षित माना गया है, उन्हें कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं देखा गया है। बात कर लेते हैं किडनी में इसे सुरक्षित माना गया है, जिसे किडनी से रिलेटेड दिक्कत हो वे इसे ले सकते हैं। शुगर वाले पेशेंट भी इसे ले सकते हैं क्योंकि ये सिरप है शुगर फ्री है। जिन्हें लीवर की प्रॉब्लम हो वह पेशेंट अपने डॉक्टर को पहले ही बता दें कि हमें लीवर से संबंधित कोई बीमारी हो, तो यह इस सिरप को लीवर में असुरक्षित माना गया है। यदि आपको वीडियो नॉलेजफुल लगा हो तो आप वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।